जैक अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर होटल में जाता है। जैक ने प्लान बनाया था कि होटल में जाते ही वो अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज करेगा। दोनों खाना ऑर्डर करके टेबल पे बैठे हुए थे। फिर जैक जेब में से रिंग निकालकर गर्लफ्रेंड को प्रपोज करने जाता है, लेकिन गर्लफ्रेंड का ध्यान तो बाजू वाले कपल पे था। बाजू वाले भाई साहब ने चिकन के अंदर रिंग रख के गर्लफ्रेंड को प्रपोज किया था। ये देख के जैक की गर्लफ्रेंड बहुत खुश हो रही थी। फिर जैक भी शेफ के पास जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड की ओर इशारा करके रिंग दे देता है, लेकिन आगे शेफ जो करेगा वो देखकर आप भी हंस हंस कर पागल हो जाओगे। फिर शेफ पूरी गर्लफ्रेंड को ही ले जाता है और पका के जैक को दे देता है। जैक के तो पूरे होश ही उड़ गए थे। ऐसी मजेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।